राजधानी रांची में आज यानी रविवार को आसमान में बादल छाए रहे। बदलते मौसम की वजह से तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। सोमवार को झारखंड के उत्तर पूर्वी और दक्षिणी भागों में कहीं कहीं गर्जन के साथ तेज हवा यानी आंधी और बारिश की आशंका है। वहीं ठनका भी गिर सकता है। हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। इसको लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। इसका असर जमशेदपुर, चाईबासा, सरायकेला खरसावां, सिमडेगा, साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, धनबाद जिले में देखने को मिलेगा। 14 मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भागों में कहीं कहीं गर्जन के साथ हल्के दर्ज की बारिश होने की उम्मीद है। इसका असर साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, धनबाद, गिरिडीह जिले में देखने को मिलेगा।